कॉपीराइट म्यूज़िक की अगर बात करें, इसका बेसिकली क्या बेनिफिट होता है। आप अपने बेसिकली जो भी आपका टॉपिक होगा उसी रिलेटेड आप म्यूज़िक अपनी वीडियो में इंपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से एक जस्ट अ लिटिल बिट थोड़ा सा इंप्रेशन इंक्रीज़ हो जाता है और आपकी थोड़ी सी वीडियो अट्रैक्टिव हो जाती है। तो कुछ ऐसे भी म्यूज़िक हो गए जो कुछ लोग कहते हैं, स्पेशली न्यू क्रिएटर के जब हमने अप्लाई किया अपनी वीडियो में, जब हमने उसे इंपोर्ट किया, बाद में हमने यूट्यूब पे अपलोड की, तो क्या हुआ, कॉपीराइट आ गया। तो अब कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक हमें कहाँ से मिलेगा और कहाँ से आपने लेना है, किस तरह की वेबसाइट होगी जहाँ से आप फ्री में ले सकते हो और आपको कोई कॉपीराइट नहीं आएगा। तो आज की वीडियो में बेसिकली हम यही जानेंगे। चलिए फिर कॉपीराइट म्यूज़िक किस तरह से आपने डाउनलोड करना है, कहाँ से लेना है, किस तरह से लेना है, चलिए फिर मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं। चलिए फिर मोबाइल की स्क्रीन पे बेसिकली आ चुके हैं। तुम लोगों को मैं बताता हूँ कि किस तरह से कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक डाउनलोड करना है। क्रोम ओपन किया है, ठीक है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे टाइप करना है कि पिक्साबे म्यूज़िक कॉपीराइट फ्री। अब देखिए, जिस तरह का अगर आपने म्यूज़िक डाउनलोड करने हैं उसका आपने बेसिकली टच भी लिखना होगा कि मुझे सैड म्यूज़िक चाहिए, मुझे एंजॉय चाहिए, मुझे मूवी म्यूज़िक चाहिए, तो मिल जाएंगे। स्पॉन्सर बेस वैसे वेबसाइट आ रही होती हैं, इन्हें अगर आप करना चाहिए तो कर सकते हैं डाउनलोड, और अगर नहीं, यहाँ पे जैसा कि आ रहा है डाउनलोड फ्री रियलिटी, तो जहाँ पे मैंने क्लिक किया ये सारे साउंड्स मुझे मिल जाते हैं। आप इसमें से जो भी डाउनलोड करना चाहे ईज़िली कर सकते हैं। तो इसीलिए सम टाइम में ये होता है, कुछ लोग कहते हैं कि कॉपीराइट वेबसाइट से ही हमने डाउनलोड, बट फिर भी हमारा कॉपीराइट क्लेम आ गया। अगर आप लिखेंगे पिक्साबे, कोई भी वेबसाइट हो, म्यूज़िक लिख के कॉपीराइट फ्री आपने लिखते हैं ना, फिर मिल जाएगी। तो नेक्स्ट बात करते हैं पिक्सल प्लेटफॉर्म की, ठीक है। पिक्सल म्यूज़िक कॉपीराइट फ्री किस तरह से। पिक्सल म्यूज़िक की अगर बात करें, ये पिक्साबे आ गया, सॉरी, फ्री म्यूज़िक यहाँ पे भी आपको मिल जाता है। पिक्सल की जो वेबसाइट है वहाँ पे भी मिल जाता है आपको। ये वाली वेबसाइट भी आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते। वैसे तो ये पिक के लिहाज से ही फेमस है, बट इसमें म्यूज़िक भी मिल जाते हैं। साउंड क्लाउड की अगर हम बात करें, यहाँ पे म्यूज़िक कॉपीराइट फ्री, ये वाली एक्चुअली जो वेबसाइट है यहाँ पे भी आपको इजीली मिल जाते हैं। इवन आपको पे भी करने की ज़रूरत नहीं है इनमें से किसी भी वेबसाइट के लिए। यहाँ पे भी आपको फ्री में मिल जाते हैं कॉपीराइट म्यूज़िक। मल्टीपल चीज़ें अवेलेबल है यहाँ पे, आप जा सकते हैं, कोई भी जो भी आपको म्यूज़िक पसंद है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर बात करें नेक्स्ट कौन सी जो चीज़ है, मिक्स किट की अगर बात करें, यहाँ से मैं इसको रिमूव, मिक्स किट ये वाली जो वेबसाइट है बेसिकली यहाँ पे भी आपको जो म्यूज़िक होता है कॉपीराइट फ्री मिल जाता है। तो मिक्स किट की बेसिकली यहाँ पे भी, तो ये अगर बात करें यहाँ पे देख सकते हैं आप, मिक्स किट की वेबसाइट है। यहाँ पे मल्टीपल रॉयल्टी फ्री स्टॉक म्यूज़िक अवेलेबल है, आप कोई भी डाउनलोड कर सकते कॉपीराइट फ्री। जिस तरह का म्यूज़िक आपको चाहिए इसके सर्च बार में आप टाइप करें, फिर उसके बाद डेफिनेटली आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पे भी कॉपीराइट फ्री इमेज सारे अवेलेबल है, तो आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ये देखिए, ये सारी चीज़ें मोबाइल पे ही अवेलेबल है, कोई पीसी की ज़रूरत नहीं है। बला ईज़िली, मेरा मोस्टली यूज़र मोबाइल यूज़र है, इसीलिए मैं इसी को ही प्रेफर करता हूँ और इजीली सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी, कोई इतना ज़्यादा इशू नहीं होगा। तो ये वेबसाइट्स है सारी, अगर आप इन पे जाते हैं डेफिनेटली आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएगी। और तुम लोगों को यही मसला था कॉपीराइट म्यूज़िक का, अब हल हो गया है, ठीक है, और सॉल्व हो गई तुम लोगों की प्रॉब्लम। तो ये वाली वेबसाइट है, यहाँ पे जाए, फिर उसके बाद सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी यहाँ पे, जिस तरह का म्यूज़िक आपको चाहिए। मैं बेसिकली अपने इस यूट्यूब चैनल पे इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस, यूट्यूब से रिलेटेड, यूट्यूब इन्फॉर्मेशन, यूट्यूब अपडेट से रिलेटेड वीडियोस बनाता रहता हूँ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।